बसमान रही जनाब मोहतरम सूबाई वजीर सहत बलोचिस्तान इसान शाहब स्पेशल सेक्रटरी साहब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनाइजेशन के नुमाइंदे रफी उल्ला काकड़ साहब मैंबर सोशल सेक्टर प्लानिंग कमीशन मोजज हाजरीन ख़वानोंज़रात और ख़ास तौर पर नौजवान ऑडियंस ये बड़ी मेरे लिए इतमान की बात है कि आज हम एक उस प्रोग्राम की अमली ताबीर लॉन्च कर रहे हैं जिसे गुजा हकूमत के दौरान प्लानिंग कमीशन के ज़रिए शुरू किया गया था जैसा कि अभी आपने सुना डॉक्टर आयशा से भी कि 2016 में हमने एक राउंड टेबल की और इसमें मुल्क के अंदर मेंटल हेल्थ के इशू को जेर बहस लाया क्योंकि प्लानिंग कमीशन का ये मैंडेट है कि वो उन शोबों में काम करे और उन शोबों को तरक्की देने के लिए इकदाम उठाए जो अंडर डेवलप्ड हैं सो पाकिस्तान में जहाँ सेहत का शोबा अभी काबिल तवज्जो है सेहत के अंदर जो जहनी सेहत का शोबा है वो तो बहुत ही ज़्यादा नज़रअंदाज है इसीलिए हमने 2016 में पाकिस्तान के जो माया साइकेट्रिस्ट थे और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट थे और इस शोबे की तदरीस से लोग वाबस्त थे उन सब को इकट्ठा किया और उन्होंने कहा कि इसके लिए कोई हल तजवीज़ करें और मुझे खुशी है कि इन्होंने जो एक डिजिटल टूल किट तैयार की है ये उस हमारे एक सफ़र का नतीजा है दुनिया में मेंटल हेल्थ की अहमियत को तस्लीम किया जा रहा है हम अभी इसमें बहुत पीछे हैं कल मेंटल हेल्थ डे था और इस दिन के हवाले से पूरी दुनिया में वाम में अवेयरनेस पैदा की गई कि वो इस शोबे की अहमियत को समझें ये इसलिए जरूरी है कि अगर मेंटल हेल्थ कॉम्प्रोमाइज होगी तो इंसान की फिजिकल हेल्थ इवेंट हो जाती है जो चीज़ इंसान की जिस्मानी सेहत को ताकत देती है वो उसकी जहनी सेहत है इसकी मिसाल ऐसे है कि अगर कोई छः फुट का जिसामत का इंसान हो और फिज़िकली वो बहुत हटा कटा हो लेकिन उसके दिमाग में अगर एक वायरस आ जाए जिसे डिप्रेशन कहते हैं तो वही इंसान बिस्तर के साथ लग जाता है विथड्रॉल सिम्टम्स के नतीजे में वो अपनी उस जिस्मानी ताकत और जिसमानी सेहत का कोई फायदा नहीं उठा सकता लेकिन अगर इसके मुकाबले में किसी की जहनी सेहत बरकरार रहे चाहे उसका पूरा जिसम मफलूज हो जाए तो वो स्टीफन हॉकन की तरह दुनिया का मायाना साइंसदान बन जाता है तो इसलिए जरूरी है कि हम जहनी सेहत की अहमियत को समझें आज पाकिस्तान में भी जैसे अभी आपको बताया गया तकरीबन दो करोड़ के लगभग अफराद हैं जिनको मेंटल हेल्थ सर्विसेज की ज़रूरत है जो कि इलाज से दुरुस्त हो सकते हैं लेकिन चूंकि उन्हें ये सहूलत दस्याब नहीं होती उनकी बीमारी बिगड़ती है और उस बीमारी के बिगड़ने से मुआशरती मसाइल भी पैदा होते हैं और मुशी मसाइल भी पैदा होते हैं इस मकसद के लिए हमारी कोशिश है कि हम मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के ज़रिए इस्लामाबाद की इंतज़ामिया के साथ मिलकर इस्लामाबाद कैपिटल एरिया को मेंटल हेल्थ के हवाले से इसके इलाज के हवाले से एक मॉडल एरिया बनाएंगे ताकि हमारी सूबाई हकूमतें उसको फॉलो कर सकें और मुझे खुशी है कि आज बलूचिस्तान के सूबाई वजीर सेहत यहाँ मौजूद हैं जबकि हमने सब सूबाई वज़रा को दावत दी थी और हेल्थ चूंकि अब एक डिवॉल्व सब्जेक्ट है इन सूबों के अंदर ज्यादा बड़ी अहमियत और किरदार सूबाई हुकूमतों का है इसके बावजूद हम एक गाइडलाइंस लाइन सूबाई हकूमतों के सेहत के महकमों को जारी करेंगे और कोशिश करेंगे कि उन्हें इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा से सेंसिटाइज किया जा सके और उनको कहा जाए कि वो अपने पूरे हेल्थ केयर के निजाम में साइकोलॉजिस्ट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट साइकेट्रिस्ट को न सिर्फ शामिल करें बल्कि अपने हेल्थ केयर के प्राइमरी यूनिट्स को भी इसके हवाले से सेंसिटाइज करें और ये जो एक टूल किट तैयार की गई है इसकी ज़्यादा से ज़्यादा वो जानकारी करें पाकिस्तान में मेंटल हेल्थ इसलिए अहमियत इख्तियार कर गई है कि हम बहुत सारे ट्रॉमा से गुजरे हैं मेंटल हेल्थ का बराह रास्त ताल्लुक इंसान की जिंदगी में ट्रॉमा के साथ होता है जब भी इंसान कोई ट्रॉमा फेस करता है तो उसकी नफसियात पे और उसके जहन पर शदीद दबाव का उसे सामना करना पड़ता है उसे स्ट्रेस का सामना करना पड़ता है यह ट्रॉमा मुशरती भी हो सकता है मुआशी भी हो सकता है और समाजी भी हो सकता है पाकिस्तान ने एक तवील अरसे तक वॉर अगेंस्ट टेरर का सामना किया है और मुझे ये देखने में कोई ज्यादा रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है कि हमारे मुआरे में जो तशद का बढ़ता हुआ रुझान है इसमें बिलाशुबह एक बड़ा अंसर उस एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म का है कि जिसकी सुबह शाम खबरें और जिसके सुबह शाम मजाहिर हमारी एक पूरी नस्ल देख कर जवान हुई है मार धाड़ से भरपूर कौमी जिंदगी जिसमें के दहशत गर्दी बम फट रहे हैं गोलियां चल रही हैं ये सारे मनाजिर हमारे बच्चों के नफसियात पर और हमारी कौम की नफसियात पे असरअंदाज होते हैं आज हमें ये सोचना भी है और इसका जायजा भी लेना है कि हमारे माशरे के अंदर तशद्द का रुझान क्यों कर जोर पकड़ रहा है हमारे माशरे के अंदर खुवात के खिलाफ घनौने जराइम का रुझान क्यों कर जोर पकड़ रहा है हमारे माशरे के अंदर बच्चों के हवाले से जराइम क्यों कर मौजूद हैं और कैसे कला कमा उनका किया जा सकता है तो ये सारे जो रवैये हैं जो गैर सेहतमंदाना रवैये हैं इनका ताल्लुक किसी न किसी तरह से नफसियाती और जहनी सेहत के साथ जुड़ा हुआ है और मुझे याद है कि जो हसास और जिंदा मुल्क हैं वो इस मसले की संगीनी को कैसे जांचते हैं जब अमेरिका में यह गल 1986 की बात है या उसके लगभग की बात है जब मैं वहां पर पढ़ भी रहा था तो मेरा ख्याल है तभी की बात है कि स्पेस शटल के अंदर एक साइंस टीचर को उन्होंने एस्ट्रोनॉट की सूरत में भेजा और पूरे अमेरिका के स्कूलों में उस स्पेस शटल को उसके लॉन्च को लाइव दिखाने का बंदोबस्त किया गया ताकि बच्चे उस लॉन्च से कि उनकी एक साइंस टीचर एस्ट्रोनॉट की सूरत में खला में जा रही है इंस्पायर हो सकें लेकिन बदकिस्मती से वो स्पेस शटल लॉन्च के फ़ौर बाद उसी तकरीब में जब सब देख रहे थे तो फ़ौर लॉन्च के बाद ब्लास्ट हो गया और वो तबाह हो गई तो इसके बाद वहां पे फौरन एक हाई लेवल कमीशन कायम किया गया जिसमें वहां के टॉप साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट डाले गए कि हमारे इतने लाखों बच्चे इस चीज का मुशाह कर रहे थे और वो तो इंस्पायर होने आए थे लेकिन ये हादसा हो गया तो इस हादसे ने उनके जहन पे क्या नकूश छोड़े होंगे और हम उन नकूश को मिटाने के लिए क्या कर सकते हैं तो हमारे यहाँ तो बच्चों ने एक स्पेस शटल नहीं फटती देखी यहाँ तो लोग रोजाना की बुनियाद पर फटते देखे हैं खुदकुश बमबार फटते थे जो अपने साथ कितने बेगुनाह लोगों को मार देते थे अभी स्वाद के अंदर स्कूल वैगन के ऊपर जो हमला किया गया और जिस तरह की वाकयात हुए तो ये चीजें यकीनन हमारी बच्चों पर हमारे कौम की नफसियात पर बड़े असर छोड़ती हैं लिहाजा ज़रूरी है कि हम इन सब रुझाना का मुता करें फिर इसी तरह जब भी कोई ट्रामा होता है चाहे वो कोविड का हालिया एक क्राइसिस था जिसमें लोग बंद हो गए थे जिसमें लोग अपने प्यारों को अपने हाथों के सामने देख रहे थे कि वो जा रहे हैं बीमारी का निशाना बन रहे हैं फ्रंट लाइन डॉक्टर्स थे जो नहायत स्ट्रेस के अंदर आ, काम कर रहे थे पैरामेडिक्स थे और वो सब भी बहुत शदीद असाबी और नफसियाती दबाव के माहौल में काम करते रहे उसने भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशनस पैदा की और पूरी दुनिया में कोविड के बाद जो है ज़हनी तनाव में इजाफा हुआ हमारे भी हुआ और अब सैलाब ने कई अजला के अंदर इतनी बड़ी तबाही पैदा की है कि जिसका हम अंदाज़ा नहीं कर सकते तकरीबन अस्सी से ज़्यादा हमारे अजला जो हैं पाकिस्तान के उसमें सैलाब ने और बारिशों ने हर चीज़ तबाह कर दी है आप सोचिए कि अगर ख़ुदा न खास्तः पूरे इस्लामाबाद शहर के ऊपर 10 से 12 फुट पानी आ जाए तो यहाँ पर लोगों की ज़िंदगी का क्या अंजाम होगा इसी तरह कई ज़िले दर्जनों ज़िले उनमें पानी कई हफ्तों से खड़ा है और शायद मज़ीद कुछ हफ्ते खड़ा रहेगा और लोग घर बार उनकी जो जमा पूंजी थी जिंदगी की वो सब तबाह हो गई और जहां पे पानी खड़ा नहीं हुआ वहां पे फ्लैश फ्लड एक जिस तरह बिजली गिरती है उस तरह पूरी तेजी के साथ आया और बस्तियों से गुजर गया जैसे कि कोई झाड़ू मार के जगह को साफ करता है उसके रास्ते में मकान आए उसके रास्ते में बाग आए उसके रास्ते में फसलें आईं सड़कें आईं इमारतें आईं सब चीज़ को बहा के ले गया तो अब वो तमाम लोग जिस तनाव और जिस अजियत से गुजर रहे हैं यकीन वहाँ पर भी हमें ये इस बात का ख्याल होना चाहिए कि उन्हें शदीद किस्म की सपोर्ट की ज़रूरत होगी ताकि वो इन इस ट्रामा से निकल सकें और दोबारा ज़िंदगी में ख़ुद को बहाल कर सकें तो इसलिए ये एक ऐसा शोबा है कि जिसमें जितनी भी तो दी जाए उतना काम है आप सब नौजवान हैं और नौजवानों में जो बढ़ता हुआ एक नशे का रुझान है ड्रग्स का रुझान है वो भी इस वक्त एक बहुत गैर मामूली एमरजेंसी की सूरत इख्तियार कर चुका है और ये ड्रग्स जो हैं ये मोमेंट्री प्लेजर देने के साथ साथ इंसान के अंदर लॉन्ग टर्म जहनी और जिस्मानी हेल्थ इश्यूज पैदा करते हैं और जो सोचने के जब कोई ड्रग इस्तेमाल करता है और अगर आप नेट के ऊपर जाएं और आप देखें कि साइड इफेक्ट्स क्या हैं कोकेन के नशे के साइड इफेक्ट्स क्या हैं तो आपको पता चलेगा कि उसके क्या इफेक्ट्स होते हैं इसी तरह दूसरे नशों के साइड इफेक्ट्स देखें तो ज्यादातर जो लोग नशे ही होते हैं वो रियलिटी से कट ऑफ हो जाते हैं एंड दे हैव ए हेलूसिनेटेड वर्ल्ड वो एक अपनी तखीलाती दुनिया बना लेते हैं और उसके अंदर रहते हैं उनको ये एहसास होता है कि हम इन्वेंसिबल हो गए हैं हम बहुत बड़े बन गए हैं हम हर चीज़ को हावी हो सकते हैं और उनके अंदर जो हकाइक हैं उनसे डिसकनेक्ट आ जाता है और जब आप हकैक से डिसकनेक्ट हो जाते हैं दूसरों को नफ़रत और तहकीर करना शुरू कर देते हैं और ख़ुद के अंदर बहुत ज़्यादा एक नार्सिसिस्ट थिंकिंग पैदा कर लेते हैं तो उससे फिर काफ़ी मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं तो ये इस किस्म की जो नफसियाती नफ्सियातीमतें हैं उनको दुरुस्त करना ज़रूरी है क्योंकि अगर उन्हें दुरुस्त ना किया जाए तो उससे घर के अंदर भी बिगाड़ पैदा हो सकता है लेकिन अगर वो इंसान एक ऑर्गेनाइजेशन को हेड कर रहा है तो वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन में बिगाड़ पैदा कर सकता है और अगर वो शख्स कहीं कौमी सतह पे हो तो वो कौमी सतह पे बिगाड़ पैदा कर सकता है तो ये जरूरी है कि हम इन चीजों का ध्यान दें आप में से जो स्टूडेंट्स हैं साइकोलॉजी का कौन कौन स्टूडेंट है हाथ खड़ा करें तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि जो डिप्रेशन है वो किस मरीज को होता है किस बुनियाद के ऊपर कोई इंसान डिप्रेशन के मर्ज में मुबतला होता है तो आपका क्या जवाब होगा एनी वॉलेंटियर डिप्रेशन का जो मरीज है वो किस चीज का शिकार होता है जी जो डिप्रेशन है उसमें अगर आप किसी साइकेट्रिस्ट से पूछें तो डिप्रेशन का जो मरीज है बुनियादी तौर पे लो सेल्फ स्टीम का शिकार होता है जब किसी के अंदर लो सेल्फ स्टीम आ जाती है तो वो फिर खुद को नकारा समझने लग जाता है और वो ये समझता है कि पूरी दुनिया मुझसे बेहतर है और मैं नाकारा हूं और वो बिस्तर के ऊपर लेट जाता है और वो ये समझता है कि शायद सारी दुनिया मेरे खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रही है कॉन्स्पायर कर रही है और सब दुनिया मेरी मुखालिफ है और वो आहिस्ता आहिस्ता विड्रॉ करके पीछे चला जाता है तो लिहाजा जब किसी डिप्रेशन के मरीज को कोई साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट ट्रीट करता है साइकोथेरेपी के जरिए तो वो क्या करता है वो उसकी मदद करता है कि उसकी सेल्फ इस्टीम को उठाए और उसकी सेल्फ इस्टीम को रिस्टोर करे उसमें अतमाद बहाल करे और अगर किसी शख्स को लो सेल्फ स्टीम होती है तो उसकी बुनियाद क्या होती है उसकी बुनियाद होती है कि वो एक बहुत ज्यादा नेगेटिव फीडबैक को इंटरनलाइज कर लेता है जब आप किसी को हर वक्त बुरा भला कहते रहते हैं कि तुम नाकारा हो तुम बेकार हो तुम किसी काबिल नहीं हो जब उसको हर वक्त नेगेटिव फीडबैक मिलता रहेगा और वो उसको इंटरनलाइज कर लेगा तो फिर उसकी सेल्फ स्टीम लो होगी और वो किस मर्ज में चला जाएगा डिप्रेशन में तो लिहाजा अगर आप डिप्रेशन में किसी मरीज को जाने से रोकना चाहते हैं तो आपको उसे नेगेटिव फीडबैक से बचाना होगा डिप्रेशन अफराद को नहीं हो सकता कॉमों को भी हो सकता है और अगर किसी कॉम में या मुशरे में डिप्रेशन अजतमाही तौर पर होगा तो इसका मतलब ये होगा कि उस माशरे और उस कौम का ये जो सेल्फ इस्टीम है वो लो हो गई है और अगर उस कॉम की सेल्फ इस्टीम लो हो गई है तो वो क्यों कर हुई है कि इसका मतलब यह है कि उस कॉम को बहुत ज़्यादा नेगेटिव फीडबैक मिल रही है अगर उस कौम को मुसलसल ये कहा जाएगा कि वो कौम चोर है वो कौम डाकू है वो कौम गुलाम है तो क्या ये नेगेटिव फीडबैक में शुमार होगा या पॉजिटिव फीडबैक में शुमार होगा लिहाजा जब आप किसी भी कौम को बार बार ये बताएंगे कि वो कौम दुनिया की सबसे बड़ी चोर है वो सबसे बड़ी डाकू है वह सबसे बड़ी गुलाम है तो वह कौम भी डिप्रेशन का शिकार हो जाएगी और अपने ऊपर एतमाद करने की सलाहियत खो देगी इसलिए आपको पहली बात तो मैं ये बताना चाहता हूं कि जो कौम एटमी ताकत की मालिक होती है वो गुलाम नहीं हो सकती उसकी तरफ कोई मैली निह नहीं उठाकर दे सकता सो लिहाजा मेरी आप सबको ये तलकीन होगी जिंदगी में कामयाबी के लिए और जेनी सेहत को बरकरार रखने के लिए दो चीजें बेहद जरूरी हैं एक खुद इतमादी और एक मुस्बत सोच विदाउट सेल्फ बिलीफ एंड पॉजिटिव थिंकिंग नो इंडिविजुअल नो ग्रुप और नो नेशन कैन एवर सक्सीड और अगर आपने ये पॉजिटिव पॉजिटिविटी बरकरार रखनी है तो आपके नैरेटिव्स जो हैं वो भी पॉजिटिव होने चाहिए ये नहीं हो सकता कि आपके नैरेटिव्स नेगेटिव हों आपके नेग, जो नैरेटिव्स हैं जो आपके बयानिए हैं वो आपको एहसास कमतरी दिलाने वाले हों और आप खुद को किसी अजीम मकसद के लिए तैयार कर रहे हों हमारा फर्ज है कि हम अपने अंदर कभी भी अपनी खुद एतमादी को शेक ना होने दें और हम जिंदगी को हमेशा मुस्बत जाविये से देखें आपको ये बात मैं तजर्बे के ऊपर कह सकता हूं कि दुनिया में हमेशा दो तरह की सोचें आपको मिलेंगी एक सोच होगी जिनको हर चीज में ग्लास आधा खाली नजर आएगा और एक वो रवैया होगा जो दुनिया में हमेशा ग्लास आधा भरा हुआ देखेगा अगर आप तारीख उठा के देखें तो वो लोग जिन्होंने कोई दुनिया में बड़ा काम किया है वो थे कि जिन्हें हमेशा गिलास आधा भरा हुआ नजर आया है और उन्होंने उस आधे भरे हुए गिलास को पूरा भरने की कोशिश की है लेकिन जिन लोगों ने आधे गिलास खाली होने का रोना रोया है उनकी सारी जिंदगी रोने धोने में गुजर गई है और जो आधा गिलास भरा हुआ था वो उसको भी संभाल नहीं पा सकते तो इसलिए नी सेहत और सेहत इंसान की जिस्मानी सेहत की और जिस्मानी कामयाबी की कुंजी है इसकी हिफाजत करनी चाहिए और इसकी अहमियत को समझना चाहिए न सिर्फ अपने लिए बल्कि उन लोगों के लिए भी जो हमारे इर्द गिर्द हैं जो हमारे प्यारे हैं जो हमारी फैमिली में हैं जो हमारे दोस्त हैं और जैसे अभी एहसान शाह साहब ने कहा के उनकी रहनुमाई करनी चाहिए हम हमेशा कोशिश ये करते हैं कि इन चीज़ों को नज़रअंदाज करें इनको नॉन प्रोफेशनल तरीक़ों से डील करें और जब ये बढ़ जाती हैं तो फिर हमें पता लगता है कि मामला बहुत ख़राब हो गया मैं इन शाह हायर एजुकेशन कमीशन के जरिए कोशिश करूँगा कि हम फौरी तौर पे इस बात को यकीनी बनाएं कि कम अज कम पाकिस्तान की हर यूनिवर्सिटी के अंदर एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट को एंगेज किया जाए ताकि वो नौजवानों को काउंसलिंग कर सके और अगर कोई हमारा नौजवान किसी स्ट्रेस में है तो उसको प्रोफेशनल हेल्प मिलनी चाहिए इसी तरह जो एहसान साहब ने कहा कि बलूचिस्तान की आवाज़ सुनी नहीं जाती तो मैं उन्हें अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमने पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में इस साल जुलाई में जो बजट पेश किया उसमें पाकिस्तान के 20 पसमानदा तरीन गरीब तरीन अजला को मेन स्ट्रीम करने के लिए और तरक्की में दूसरे जिलों के हम पला करने के लिए चालीस अरब रुपये से एक प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसका मकसद ये है कि हर बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट की सोशो इकनॉमिक प्रोफाइल करके जो वहाँ पे मिसिंग लिंक्स हैं जो उसको तरक्की देने के लिए गैप्स हैं उन्हें पूरा किया जाए ताकि हम नीचे से भी अपने लोगों को रैपिडली ऊपर उठा सकें और सब तरक्की में एक दूसरे के बराबर हो सकें और इसमें अक्सरियत ज़िले जो हैं वो बलूचिस्तान के हैं और हम इनशा तल इस प्रोग्राम के जरिए अगले चार से पाँच सालों में आप देखेंगे कि बलोचिस्तान के अंदर एक बहुत वाज इन ज़िलों के अंदर फ़र्क भी आएगा और तरक्की का अमल भी तेज़ होगा इन्हीं अलफाज के साथ मैं प्लानिंग कमीशन और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का शुक्रगुजार गुज़ार हूँ कि जिन्होंने इस प्रोग्राम को कामयाबी से इस मंजिल तक पहुँचाया और मैं उम्मीद करता हूँ कि वो इसको जारी रखेंगे क्योंकि ये सफ़र अभी हमने शुरू किया है और जब तक हम अपने मुल्क में तमाम लोगों को ये कवरेज ना दे सकें कि किसी भी जगह अगर किसी मुकाम पर कोई लोग लोगनी या नफसयाती इलाज डिज़र्व करते हैं और उनको वो अवेलेबल होना चाहिए ये मंजिल हमारी है और इसकी तकमील तक इन शाह इसी तरह हम तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर सूबों के साथ मिलकर काम जारी रखेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद